जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त बिल्कुल खैरियत से होंगे और अपने तमाम नए आने वाले दोस्तों को अपने चैनल फॉल्ट कोड विद हमजा में वेलकम करता हूँ। ये जो आप गाड़ी मेरे पास देख रहे हैं ये टोयोटा RAV4 है, 2020 मॉडल ये गाड़ी है। गाड़ी में प्रॉब्लम ये आती है कि गाड़ी जब इसको ठंडी गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो गाड़ी थोड़ी देर के लिए मिसफायर करती है और बाद में ओके हो जाती है। जैसा कि मैंने इसको गाड़ी को स्टार्ट किया बिल्कुल ठंडे में, तो देखें 3 नंबर सिलेंडर पर इसका मिसफायर आ रहा है और जैसे ये थोड़ी सी गर्म होगी या रोड टेस्ट करेंगे तो इसका जो मिसफायर है वो चला जाएगा। तो आज की वीडियो में इंशाल्लाह ये जो फॉल्ट है ये किसी भी गाड़ी में अगर आ रहा हो तो कैसे सॉल्व करेंगे वो तरीकाकार आपके साथ मैं शेयर करूंगा। तो कस्टमर ने इसमें बहुत कुछ कराया हुआ है, लेकिन यहाँ पर आपको मैं चेक करा रहा हूँ कि इसका 3 नंबर सिलेंडर में मिसफायर है। देखें अभी थोड़ी भी देर हुई है स्टार्ट हुए तो ये मिसफायर चला गया हुआ है और मिसफायर अभी गाड़ी का RPM नीचे आ रहे हैं तो मिसफायर इसका चला गया। अभी रोड टेस्ट करके अभी आपको चेक करा देता हूं। देख रहे हैं गाड़ी रोड के ऊपर है और यहाँ पर आप देख रहे हैं इसकी स्पीड 40 है, लेकिन अभी जो गाड़ी चल रही है तो इसमें मिसफायर नहीं है। ये आप देखेंगे अभी कोई मिसफायर नहीं है। जस्ट प्रॉब्लम ये आती है कि आप जब स्टार्ट करते हैं तो फिर थोड़ी देर के लिए मिसफायर आता है और फिर वो चला जाता है और इसमें 2 से 3 दिन चलने के बाद चेक इंजन लाइट आ जाती है और इसमें एरर आ जाता है, वो रैंडम सिलेंडर मिसफायर का और सिलेंडर 3 मिसफायर का इसमें एरर आ जाता है। तो इसमें कस्टमर ने इसकी कॉइलें इसके में स्पार्क प्लग इसके रिप्लेस कराए हुए हैं, लेकिन फिर भी एज इट सेम प्रॉब्लम है। तो अभी हम चेक करेंगे। कस्टमर ने इसमें बताया कि मैंने इसके स्पार्क प्लग चेंज किए हैं, इसमें कॉइलें भी चेंज की हुई हैं, लेकिन प्रॉब्लम एज इट सेम थी। अब मेरे पास जो अब आई है तो फिर मैं खुद एक मरतबा इसका प्लग चेक करूँगा। अगर प्लग ठीक हुआ तो फिर इसके इंजेक्टर, ये इसमें 2 इंजेक्टर आते हैं। ये आप देख रहे हैं, एक GD इंजेक्टर जो डायरेक्ट गैसोलीन इंजेक्शन होते हैं, ये 4 इसके नीचे लगे होते हैं मैनीफ्यूल्स के और 4 इसके ऊपर लगे हुए हैं। सही है, तो हम दोनों इसके 3 नंबर वाला इंजेक्टर निकालेंगे और चेक करेंगे। बाज़ औक़ात ये होता है कि ऊपर वाला इंजेक्टर, अब वो उसने बताया कि ऊपर वाला मैंने इंजेक्टर क्लीन कराए हैं, तो अब देखेंगे ऊपर वाला भी एक मरतबा देख लेंगे और नीचे वाला तो फिर हमें ऑब्वियसली खोलना ही पड़ेगा, तो फिर वो हमें ये इसका रिमूव करना पड़ेगा मैनीफ्यूल। तो चलते हैं जी, इसको स्टार्ट करते हैं और जैसे ही मैं चीज़ें इसकी खोल के आपको चेक कराता हूँ तो फिर आपको साथ साथ बताऊँगा कि इसमें कौन सी चीज़ मुझे लग रही है कि इसमें फॉल्ट आ रहा है। तो मैं इसके निकालता हूँ सबसे पहले स्पार्क प्लग और इसका मैनीफ्यूल जो है ओपन करते हैं। देखेंगे स्पार्क प्लग जो है वो बिल्कुल ओके है, उसकी कंडीशन ये आप चेक कर रहे हैं। आप ये 3 नंबर मैंने खोला हुआ था। आप इसे खोलते हैं इंजेक्टर और इंजेक्टर खोलते हैं और चेक करते हैं। खोलने के लिए आपको ये जो EGR इसका ये खोलना पड़ेगा। तो इसके 2 बोल्ट पेच हैं, वो मैंने खोल लिए। एक ये लगा हुआ है और एक ये ऊपर लगा हुआ है। तो इसको खोलेंगे तो तब जाके इसको आराम से आपने हिला के बाहर निकाल लेना है। लगे हुए हैं, एक इसके नीचे भी ये लगा हुआ है, तो वो मैंने दिखाया नहीं है, लेकिन 3 लगे हुए हैं। ये आप निकाल देंगे तो ये इजीली अभी आपके जो इंजेक्टर हैं वो बाहर आ जाएंगे। मैंने ये बाहर निकाल लिए हैं इंजेक्टर। ये हमारा 3 नंबर है, ये वाला जो आप देख रहे हैं ये वाला। तो मेरे ख्याल से इसमें प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ये क्लीन है, इसमें इतना ज़्यादा कचरा वगैरह भी नहीं है, क्योंकि कस्टमर ने ये पहले भी इसको साफ़ कराया हुआ है। ये वाली असम्बली को पहले साफ़ कराया हुआ है। तो मेन जो है वो नीचे वाले GD इंजेक्टर्स है, उसको हमने निकालना है और उसको निकाल के देखते हैं कि उसकी क्या कंडीशन है। हमने ये EGR बाहर निकाल लेना है, ये ऊपर से खुल जाएगा। ये मैंने निकाला हुआ है ये वाले, तो ये मैंने लगा दिया अभी इसको, क्योंकि अभी मुझे नीचे वाले इंजेक्टर जो है वो खोलने पड़ गए हैं। तो ये सबसे पहले निकालें और फिर ये आपके सामने जो इसके लगे हुए हैं बोल्ट वगैरह वो आपके सामने अभी। तो ये मैं खोल के इसको बाहर निकालता हूँ। यहाँ पर मैनीफ्यूल मैंने निकाल चुका है। ये देखें, ये 1 2 3 4 5, ये 5 इसके जो है वो नट लगे हुए हैं। उसके बाद ये बाहर आ जाएगा और एक ये देखें, एक इधर लगा हुआ और एक इधर लगा हुआ। तो ज़्यादा कुछ इसमें लगा नहीं हुआ, ये इजीली बाहर आ जाता है। अभी हम ये इंजेक्टर खोलेंगे, ये आप जो देख रहे हैं ये वाले इंजेक्टर। बाकी 3 लगे हुए हैं। ये 3 नंबर मैंने खोला हुआ है। ये आप इसकी कंडीशन देखेंगे तो ये बहुत ज़्यादा जिस पे कचरा आया हुआ है। ये ब्लैक कलर का आप देख रहे हैं, ये कार्बन इसके अंदर जमा हुआ है। और ये बाकी मैं खोलता हूँ और उसकी भी कंडीशन आपको चेक कराता हूँ। तो ये मैंने सारे निकाले हैं। ये नीचे वाले जितने भी GD इंजेक्टर्स हैं इनकी कंडीशन जो है वो आप देख रहे हैं, सारे में कचरा आया हुआ है बहुत ज़्यादा। तो ये जी फिर हम क्लीन करके इसको लगाएंगे। तो आप देखते हैं, इसको बाहर भी चेक करते हैं। अगर तो ये बाहर ठीक हुआ तो सही है जी। तो ईजीएस्ट मेथड पेट्रोल और एसिड को लें। ये उन इंजेक्टर्स के लिए जो कि बहुत ज़्यादा कचरे वाले नहीं है, जो बहुत ज़्यादा बंद नहीं है। तो मेरी वाले मैंने आपको दिखाया कि सम टाइम मिसफायर करता है, इतना ज़्यादा नहीं है, तो मैं ये तरीकाकार इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये आपने डिप करना है 2 आवर्स के लिए, उसके बाद आप गाड़ी में लगा दें तो इंशाल्लाह आपका प्रॉब्लम जो है वो चला जाएगा। ये इंजेक्टर आप देख रहे हैं, अभी ये इंजेक्टर लेके आए हैं, ये वाला, ये जो आप ब्राउन वाला देख रहे हैं। तो ये आप देख कर रहे हैं, बाकी भी साफ़ हैं। अभी इसको लगाते हैं इसमें और चेक करते हैं अपनी गाड़ी को। और जो पुराने वाला है वो ये पड़ा हुआ है, ये आप देख रहे हैं ये वाला। तो अभी ये लगा के फिर आपको चेक कराता हूँ। बाकी इंजेक्टर वगैरह भी सामान मैंने सारा खोला हुआ, तो वो भी मैं आपको अभी लगाते हैं तो इंशाल्लाह फिर आपको चेक कराते हैं। इसमें थ्रॉटल है, इसके ऊपर वाले इंजेक्टर हैं, इसमें इसका EGR है। तो ये भी आपने चेक कर लेना कि अगर इसको भी क्लीनिंग की ज़रूरत है तो उसको भी आपने क्लीन कर लेना है। गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। अभी आप इसका स्कैनर लगाते हैं और इसका रोड टेस्ट करते हैं कि अभी मिसफायर गाड़ी में है या नहीं है। तो अभी आप देख रहे हैं
इधर तो बिल्कुल स्मूथ है और इसको अब स्कैनर लगा के चेक करते हैं। तो गाड़ी मैंने स्टार्ट की हुई है जैसे कि बाहर मैंने दिखाया, और यहाँ पर आप देखेंगे आरपीएम इसके बिल्कुल ओके हैं। इसको गाड़ी को मैंने डायग्नोज किया हुआ है, इसको मैंने लगाया हुआ है जी। यहाँ पर आप देखेंगे तो इसके 4 सिलेंडर मैंने लगाए हुए हैं। अब मैं इसको आरपीएम को रेस दे रहा हूँ, ये आप चेक करेंगे, देखेंगे तो 0-0 है, कोई मिसफायर अभी गाड़ी में नहीं है। तो अब गाड़ी का रोड टेस्ट करते हैं और चेक करते हैं कि गाड़ी में कोई प्रॉब्लम वगैरह मिसफायर जैसे पहले मैंने आपको चेक कराया उस तरह मिसफायर आ रहा है या नहीं आ रहा। फाइनली आप देख रहे हैं गाड़ी रोड के ऊपर है और इसका कोई मिसफायर यहाँ पर आ नहीं रहा, ये आप चेक करेंगे 0-0 है इधर भी सब कुछ। और गाड़ी में जो प्रॉब्लम हमारी आ रही थी वो अल्हम्दुलिल्लाह फ़ाइन हो चुकी है, उसमें कोई अब इशू नहीं है। और अगर आपके साथ भी मिसफायर का इशू आ रहा हो तो मेन चीज़ें यही होती हैं स्पार्क प्लग, व्हील्स और इसके इंजेक्टर्स, क्योंकि अब इसमें गाड़ी में हमारे 4 इंजेक्टर नहीं थे, 8 इंजेक्टर थे। 4 ऊपर नॉर्मल इंजेक्टर जो कि 60 PSI पर काम करते हैं और नीचे जो GDI इंजेक्टर हैं वो हाई प्रेशर पर काम करते हैं, डायरेक्ट गैसोलीन इंजेक्शन को कहते हैं। तो अभी आप देख रहे हैं कि गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मिसफायर भी नहीं है और गाड़ी बिल्कुल ओके परफेक्टली काम कर रही है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़। और अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर किया करें, इस चीज़ को आप रिमेंबर किया करें। हर वीडियो में मैं कहता हूँ कि दूसरों को भी भला सोचा करें, सिर्फ अपना नहीं। अगर आप तक कुछ अच्छी चीज़ पहुँच रही है तो अपने दोस्तों के साथ, अपने कुलीग के साथ, जिनके साथ आप काम कर रहे हैं उनके साथ भी लाजमी शेयर किया करें। तो अभी ये आप चेक कर रहे हैं, ये स्पीड मेरी अभी, मैं इसको रोड खाली है तो इसको स्पीड दे रहा हूँ। ये देख रहे हैं जी 80 तक गाड़ी मेरी इधर जा रही है और यहाँ पर मिसफायर आप चेक करेंगे तो 0-0। तो सी यू इन नेक्स्ट वीडियो। अल्लाह हाफिज़।